सुकून और प्यार का दर था। वो अपना छोटा सा एक घर था। कहने को वो छोटा सा था, रहने को वो छोटा सा था, पर दिल बड़ा था और उससे भी बड़ा कलेजा था। उसने अपने में कितनों को सहेजा था। चलना वहीं पर सीखा हमने, उड़ने के लिए पर मिले वहीं पर असली गहरी नींद सोए थे। वहाँ की मिट्टी में कितने सपने बोए थे। सपनों का महल ही था, अपनों का महल ही था। कहने को ईंट और दीवार ही थी, पर हर परत उसमें प्यार की थी। अलग अलग कद मापने की कितनी लकीरें थी, और कितना ऊंचा होना है वो लकीर भी खींची थी धार से घर की उसी दीवार पे। उतने ऊंचे हुए कि नहीं, ये सवाल आज भी आता है। उसको माप नहीं पाएंगे, ये मलाल आज भी आता है। कहने को उसके कितने हिस्से थे, पर सुनने को कितने कहानी किस्से थे। दादी की जुबानी थे, दादा की जवानी के, जिनको कभी देखा नहीं वो भी दिखे वहीं पर। दिखा पिता का बचपन वहीं पर, छुटपन वहीं पर छूट गया। सामान की पोटली तो आ गई, पर यादों का पिटारा वहीं छूट गया। समेट कर ले आ पाते वो सब तो क्या बात होती। वो रात की रानी की खुशबू भी सिमट के आ जाती तो क्या बात होती। कहने को घर की चौखट थी, कुछ अंगूर के दाने थे। माँ की गोद थी और उनकी आवाज़ में लोरी के गाने थे। एक चारपाई थी जिस पर बैठकर माँ और पिता के साथ कितनी दोपहर बिताई थी। ठंडी मीठी लस्सी और प्यार से रोटी खाई थी। पिता के बालों से खेला था, ना कोई झंझट ना झमेला था। माँ के साथ आंगन में पकड़न पकड़ाई भी खेली थी। गर्मी के दिनों की ठंडी रात में चांद को देखते देखते मीठी नींद की अटखेली थी। माँ की थपकी और पिता का नाजुक स्पर्श था। उस छोटे से घर में कितना प्रेम और हर्ष था। कहने को छोटा सा आंगन था, पर मेहंदी की बाड़ थी। रात की रानी का पेड़ था, गुलाब का पौधा था, अंगूर की बेल थी। कितनी आम की गुठलियाँ बोई थी, और बोई थी अपनी ख्वाहिशों की फहरिस्त भी। अब वो दफन हुई या पेड़ बनी ये देख नहीं पाया हूँ। कभी मन का मन होता है तो सब दिखाई देता है सपनों में। बेहतर है सपनों में ही, क्योंकि सच में तो वहाँ होकर भी वो जगह दिखाई नहीं देती जहाँ हम रहते थे, जिसे अपना घर कहते थे।